ଗୋଟିଏ ବୃତ୍ତର ସମାନ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବିଶିଷ୍ଟ ଜ୍ୟା ମାନେ କେନ୍ଦ୍ର ଠାରୁ ସମ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ। ଏଇଟା ଆମେ ଗତ କ୍ଲାସ୍ ପ୍ରମାଣ କରିଥିଲେ, ଏଇଟା ଶକ ବା ନିୟମ ପକେଇକି, ସେଟା ଥିଲା ଉପପାଦ୍ୟ 8। ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଲେଖୁଛେ ସେତେବେଳେ ଅନେକ ଜିନିଷ ମନେ ରହେ। 2, ତେଣୁ ଖାତାରେ ଲେଖ, ତମେ ପରେ ଭିଡ଼ିଓରୁ ଆଉ ଥରେ ଦେଖିବ ବୋଲି ପଛରେ ଭାବିପାର, କିନ୍ତୁ ଖାତାରେ ଯେତେବେଳେ ପଢ଼ା ହେଉଛି ସେତେବେଳେ ଲେଖ। 2 ସର୍ବସମ ବୃତ୍ତର ସମାନ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବିଶିଷ୍ଟ ଜ୍ୟା ମାନେ ନିଜ ନିଜ କେନ୍ଦ୍ର ଠାରୁ ସମ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ। ଏବଂ ମନେ କରାଯାଉ ଆମେ ଠିକ ଅପୋଜିଟ କଥା କହିବା, କ'ଣ ଧରାଯାଉ ଗୋଟେ କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ଠାରୁ ଆମେ ଜ୍ୟାର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଜ୍ୟା ପ୍ରତି ଦୂରତା ଆମେ ସମାନ, ଦୁଇଟା ସମ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ ଆମେ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଖିଲେ, ତାହେଲେ ସେ ଜ୍ୟା ମାନଙ୍କ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବି ସମାନ ହବ। ମାନେ ଠିକ ଅପୋଜିଟ, ଉପପାଦ୍ୟ 8ରେ ଠିକ ଅପୋଜିଟ। ଉପପାଦ୍ୟ 8 କହିଲା ଯେ ସମ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବିଶିଷ୍ଟ ଜ୍ୟା ମାନେ କେନ୍ଦ୍ର ଠାରୁ ସମ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ, ତାର ଠିକ ଅପୋଜିଟଟା କ'ଣ ହବ ଯେ ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ଠାରୁ ସମ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ ଜ୍ୟା ମାନଙ୍କର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ସମାନ। ଏଇଟା ବି ତମେ ପ୍ରମାଣ କରିପାରିବ, ତମକୁ କିଛି କଷ୍ଟ ହବନି, କାରଣ ମୁଁ ସେଟାକୁ ଆଉ ଯାଉନି। ଏଇଠି ସେଇ ଗୋଟାଏ ଉପପାଦ୍ୟରେ ତା ପରେ ପରେ ଆମେ ଦେଖିବା ସବୁ କ'ଣ କ'ଣ ବାହାରିପାରେ। ଯଦି ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ଠାରୁ ସମ ଦୂରବର୍ତ୍ତୀ ଜ୍ୟା ମାନଙ୍କର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ସମାନ ହେଲା, ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ଠାରୁ ଆମେ ଜ୍ୟାର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଯେଉଁଠି ବଡ଼ ହବ ବା ସାନ ହବ, ତାହେଲେ ସେ ଜ୍ୟାର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ସାନ କି ବଡ଼ ବି ଜଣା ପଡ଼ିଯିବ। ଧରାଯାଉ ଆମେ ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ଅଙ୍କନ କରିବା, ହେଲା ଆମେ ବୃତ୍ତ, ତାର ଆମେ ଏଟା ଦେଲେ କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ, କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ଧରାଯାଉ ଓ, ଆମେ ଦେଖିବା ଏଠି ମୁଁ ଏଠି ଗୋଟେ ଜ୍ୟା ଅଙ୍କନ କରୁଛି, ସେଇ ଦିଗରେ ପାରାଲାଲ କରି କରୁଛି, କାହିଁକିନା ମତେ ଆଉ କଷ୍ଟ ହବ ନାହିଁ। ଦି ଥର ଯୋଉ ଲମ୍ବ ଅଙ୍କନ କରିକି ତାର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଖିବା ପାଇଁ ହେଲା, ଆମେ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଦେଖିବା ପାଇଁ ହେଲେ କଣ ହବ ଦରକାର ହବ, ତାର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ବାହାରି ଯୋଉ ଲମ୍ବ ଅଙ୍କନ କରିବା ତା ପ୍ରତି, ସେଥିପାଇଁ ଦି ଥର କଷ୍ଟ ହବନି ବୋଲି ସେଇଠାରୁ ସମାନ ଦୂରତାରେ ରଖିଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ, ଏଇଟା ହେଲା ଆମେ ଗୋଟିଏ ଜ୍ୟା ନେଲି ଏ ବି, ଆଉ ଗୋଟେ ଜ୍ୟା ନେଲି ଧରାଯାଉ ସି ଡି। ହେଲା, ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇଠି ଦେଖ ଆମେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଓ କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁରୁ ଆମେ ୟାର ନାଁ ବି ଦେଇଦବା, ଧରାଯାଉ ଏଇଟା ହେଲା ଇ, ଏଇଟା ହେଲା ଏଫ। ଦେଖ ଓ ଇ, ଓ ଇ, ଓ ଇ, ଓ ଇ ର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ଯେତିକି ଓ ଏଫ ର ଦୈର୍ଘ୍ୟ ତାଠୁ ବଡ ନା ନାହିଁ, ତାଠୁ ବଡ, ଓ ଇ ଠାରୁ ଓ ଏଫ ବଡ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖ ଏ ବି ହଉଛି ତାର ଜ୍ୟା, ଏ ବି ଜ୍ୟା ପ୍ରତି ଓ କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ଠାରୁ ଯୋଉ ଦୈର୍ଘ୍ୟର ଦୂରତା ଓ ଇ ଯେତିକି, ତା ଠାରୁ ଆମେ ଏଠି ଦେଖିଲେ ଏଠି ମୁଁ ଲେଖୁଛି
ए बी हेला गोटे ज्या ताठारु दैर्घ्य होउची ओ ई केंद्र बिंदु ठारु तार दैर्घ्य होउची ओ ई सी डी होउची आ गोटे ज्या तार केंद्र बिंदु ठारु दूरता होउची ओ एफ एटी देख ओ इज लेस देन ओ एफ बर्तन आम मापिबा मापिबा कौन देखा तो जाऊँगी तथापि मापिद टे देख बर्तन ए बी दैर्घ्य जी ताठार सी डी दैर्घ्य सान ना ना तेणु ये लिखे देखिले कौन ना ए बी इज ग्रेटर देन सी डी तेणु यार एउठु आर सिद्धांत कौन आसीबो ना गोटे वृत्तर दुईटी ज्या मध्यरो ज्या मध्यरो क्षुद्रतर ज्याटी क्षुद्रतर ज्याटी केन्द्र ठारु दूर रे अछि ए माने बड़ हो छि तार दैर्घ्य ना ओ एफ टा बड़ सी डी टा सी डी प्रति ओ ई ओ दैर्घ्य हो छि ओ एफ बड़ माने कोन केन्द्र ठारु दूर रे अछि तनु सेटा एठी हमें देखिले ताकु भी चाहिले हमें प्रमाण करि परिबा ज्याटी केन्द्र ठारु दूरवर्ती अधिक भी लिखी दे अधिक दूरवर्ती एवं से भाया आ गोटे अनुसिद्धांत एटी कौन आसीबो गोटे वृत्तर दुईटी ज्या मध्यरु दुईटी ज्या मध्यरे केंद्र ठारु दूरवर्ती ज्यार दैर्घ्य निकटतर ज्यार दैर्घ्य ठारु क्षुद्रतर गोटे वृत्तर दुईटी ज्या मध्यरे केंद्र ठारु दूरवर्ती ज्यार दैर्घ्य ज्यार दैर्घ्य निकटतर ज्या दैर्घ्य ठारु क्षुद्रतर जेतेबेळे दूर हो जाउची जेतेबेळेटा दूर हो जाउची काठारु केंद्र ठारु तेणु ज्यार दैर्घ्य टी कौन होची ना निकटवर्ती जार दैर्घ्य ठार क्षुद्रतर हो जाटा को भावुची तमें प्रमाण कर प्रमाण करी ना तमें करी वेरी गुड ताले हमें उपपाद्य नौ को जीवा उपपाद्य नाइन उपाद्य नाइन कह तमें खातार लिखु था जिते लेखा प्रैक्टिस रहिबो सेते भलो मन रहिबो गोटे वृत्तर दुईटी सर्वसम ज्या केंद्र ठारे जेउ कोण उत्पन्न करंती से माने सर्वसम हम से दिन अंकन करके देखी थे कोण रो फरक कौन हम जो त्रिभुज वृत्त हम बर्तन देखा जे जदि दीटा सर्वसम ज्या हमें नहीं चंती ताहले
କେନ୍ଦ୍ରରେ ଯୋଉ ତାକୁ ନେଇକି ଯୋଉ କୋଣଟି ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇଥିବ ସେ କୋଣ ଦିଟା ମଧ୍ୟ ସର୍ବସମ ହେବେ। ଆମେ ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ଅଙ୍କନ କରିବା, ଗୋଟେ ବୃତ୍ତ ଅଙ୍କନ କଲି, ଆଗ ତାର କେନ୍ଦ୍ରବିନ୍ଦୁ ନାଁ ଦେଇଦେବି ଓ, ତାପରେ ଗୋଟେ ଜ୍ୟା ଅଙ୍କନ, ସର୍ବସମ ଜ୍ୟା ହବ ହେଲା, ସର୍ବସମ ଜ୍ୟା ହବ। ମୁଁ ଏଠି ଗୋଟେ ଜ୍ୟା ଅଙ୍କନ କଲି, ବର୍ତ୍ତମାନ ସର୍ବସମ ହେଲା। ଠିକ ଅଛି, ଏଇ ଯୋଉ ହେଲା ସେଇ ସେଇ ଦୈର୍ଘ୍ୟଟି ଏପଟେ ନେବି, ଏଠି ନେଲି, ଆଗ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁ ଦେଇଦିଏ ଜଣା ପଡ଼ୁନି, ତାର ଉପରେ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁ ନେଲି, ସେଇ ବିନ୍ଦୁରୁ ଯୋଉଠି ସମାନ ଦୈର୍ଘ୍ୟ ହବ ସେଠି ଆଉ ଗୋଟେ ଆମେ ବିନ୍ଦୁ ଦେବି। ଠିକ ଅଛି, ହେଇଗଲା। ସବୁବେଳେ ଯେତେବେଳେ ଅଙ୍କନ କରୁଥିବ ଆଗ କଣ କରିବ, ପେନସିଲ ମୁନଟା ଏଠି ଲଗେଇବ ସ୍କେଲ ପାଖକୁ ଲାଗୁଛି କି ନାହିଁ, ତାପରେ ଯାଇକି ଅଙ୍କନ କରିବ, ଧଡ଼କିରେ ଅଙ୍କନ କରିଦେବନି। ଆଉ ପେନସିଲ ମୋଟା ବେଶୀ କରିବ ନାହିଁ, ସବୁବେଳେ ଧାର ଅନୁସାରେ ହିଁ, ଧାର ଧାର ଟିକେ ମୋଟା ହେଲେ କୋଣ ଚେଞ୍ଜ ହେଇଯିବ। ଦେଖ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦିଟା ବିନ୍ଦୁ ମୁଁ ଦେଖିଲି, ଆଗ ଏଠି ଟିକେ ବିନ୍ଦୁ ମାରିଲି, ଠିକ ଅଛି ବାଜିଲା ସ୍କେଲରେ, ଏଠି ବାଜିଲା ବାଜିଲା, ଯେତେବେଳେ ବାଜିବ ତାପରେ ମୁଁ ଅଙ୍କନ କରିବି। ପିଲା କଣ କଣ ଧରିଲେ ସ୍କେଲ ପକେଇଲେ ଦେଖାଯାଉଛି ତ, ତେଣୁ ଦେ ମାରିଦିଅ, ନାଇଁ ପେନସିଲଟା ମୁନିଆ ବି ହେଇଥିବ, ସେ ବିନ୍ଦୁ ଉପରେ ପକେଇବ ଦେଖିବ ସ୍କେଲ ପାଖକୁ ଲାଗୁଛି କି ନାହିଁ, ତାହେଲେ କଣ ହବ ଠିକ ଆସିବ। ଏଇଟା ଅଙ୍କନ ନୁହଁ ବୋଲି ତମେ ଯାହା ନାହିଁ ତାହା କରିବନି, ସବୁବେଳେ ଯେତେବେଳେ କରିବ ଟିକେ ସୁନ୍ଦର ଭାବରେ କରିବ, ଭଲ ଲାଗିବ। ଠିକ ଅଛି, ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ନାଁ ଦେଇଦେବା ଏ, ଏଟା ହେଲା ବି, ଏଟା ହେଲା ସି, ଏଟା ହେଲା ଡି, ଏବଂ ବୃତ୍ତର ନାଁ ତମର ଧରାଯାଉ ଏସ୍ ହେଲା। ଏଠି ଦତ୍ତ କଣ ଅଛି, ଦତ୍ତ ହଉଛି ଆମର ଦିଟାକ ଯା ହଉଛି ସର୍ବସମ, ତେଣୁ ଏସ୍ ହଉଛି ବୃତ୍ତ, ଏସ୍ ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ହଉଛି କୋଉଟା, ଏସ୍ ବୃତ୍ତର କେନ୍ଦ୍ର ହେଲା ଓ, କେନ୍ଦ୍ର ହେଲା ଓ, ଏବଂ ଏ ବି ଆଉ ସି ଡି ଦିଟା ହଉଛି ସର୍ବସମ ଜ୍ୟା, ଦିଟା ହଉଛି ସର୍ବସମ ଜ୍ୟା, ଏବଂ କୋଣ ଯୋଉଟା ଉତ୍ପନ୍ନ କରୁଛନ୍ତି ସେଟା ଆଉ ଲେଖିଦିଅ, ଏ ଓ ବି କୋଣ ଆଉ ସି ଓ ଡି କୋଣ ଉତ୍ପନ୍ନ କରୁଛନ୍ତି, ଏ ଦିଟା କ ଜ୍ୟା, ସର୍ବସମ ଜ୍ୟା ଦିଟା କୋଣ ଉତ୍ପନ୍ନ କରୁଛନ୍ତି କେନ୍ଦ୍ରରେ, ଏ ଏ ବି କରୁଛି ଏ ଓ ବି କୋଣ, ସି ଡି କରୁଛି ସି ଓ ଡି କୋଣ, ଏଟା କରୁଛି। ଆମକୁ ପ୍ରାମାଣ୍ୟ କଣ ଦେଇଛି, ତମେ ଲେଖିଲା ବେଳେ ତାକୁ ଭାଷାରେ ଲେଖିବ, ମୁଁ ଖାଲି ଏତିକି ଲେଖିଦେଲି, ତମେ ଲେଖିବ କ'ଣ, ଏ ବି ଓ ସି ଡି ଦୁଇଟି ସର୍ବସମ ଜ୍ୟା, ଏସ୍ ଯୋଉ କେନ୍ଦ୍ର ଠାରେ କୋଣ ଏ ଓ ବି ଓ କୋଣ ସି ଓ ଡି ଯଥାକ୍ରମେ ଉତ୍ପନ୍ନ କରନ୍ତି। ପ୍ରାମାଣ୍ୟ ହେଲା କ'ଣ, ଆମକୁ ପ୍ରମାଣ କରିବାକୁ ଦେଇଛି ଏ ଓ ବି ସର୍ବସମ କୋଣ ସି ଓ ଡି ସହିତ ହେଲା, ଏହା ଦେଇଛି ଆମକୁ ପ୍ରମାଣ କରିବା ପାଇଁ। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ପ୍ରମାଣ କରିବା, ଭଲରେ ଦେଖିବା, ଆମେ ତ୍ରିଭୁଜ ବର୍ତ୍ତମାନ ନେବା, ତ୍ରିଭୁଜ ଏ ଓ ବି, ତ୍ରିଭୁଜ ସି ଓ ଡି, ତ୍ରିଭୁଜ ଏ ଓ ବି ଓ ତ୍ରିଭୁଜ ସି ଓ ଡି, ଏଥିରେ ଆମର ଦତ୍ତ ଅଛି କ'ଣ, ଏ ଦୁଇଟା ଯାକ ସମାନ, ଏ ବି ଆଉ ସି ଡି ସମାନ, ଆଉ ଓ ଏ ଓ ବି ଆଉ ଓ ସି ଆଉ ଓ ଡି ଏ ସବୁ କ'ଣ ହଉଛି ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ, ବ୍ୟାସାର୍ଦ୍ଧ ହେଲେ ମାନେ ସମାନ ହବ ନା,
हाँ वेरी गुड। ओ ए इज इक्वल टू ओ बी, सब जगह समान है, मु सब जगह लिख दूँ। ओ ए ओ बी दीटा को समान हो ए त्रिभुज रे, किन्तु आम जेतु त्रिभुज ए ओ बी और त्रिभुज सी ओ डी दौंस तेणु एटा को एमती लिखा कौन आर गोटा को तार गोटाए, आम जोटा तार सदृश बाहू को समान देखा, एटी ओ एटी ओ सी, ओ ए समान ओ सी एवं ओ बी ओ डी, ओ बी इज इक्वल टू ओ डी, कहीं एगुडा कहते व्यासार्ध, ये गोटे वृत्तर व्यासार्ध नहीं कि व्यासार्ध, अलग अलग वृत्तर है ना, अलग कथा है था गोटे वृत्तर तेणु एका वृत्तर व्यासार्ध, तेणु ओ ए इज इक्वल ओ सी, ओ बी इज इक्वल टू ओ डी, ठीक अच्छे। तापरे आमर दत्त अच्छे कौन ए बी इज इक्वल टू सी डी, इक्वल टू सिटी। एटा दत्त अच्छी, जेहेतु दत्त अच्छी ताले एटी कौन हैला ना बा बा बा, तीनटा को सर्वसम्मत है गला बाहु बाहु बाहु, माने पूरा सबुठारु इजी त्रिभुज ए ओ बी सर्वसम्मत है गला त्रिभुज सी ओ डी को अनुसारे बाहु बाहु बाहु, बा बा सर्वसम्मत अनुसारे त्रिभुज दीटा को सर्वसम्मत है गला, जेतो त्रिभुज सर्वसम्मत है गला तुम ये एंगल ए ओ बी सर्वसम हम ना नहीं, एंगल सी ओ डी है, ये आई थिंक सबुठ सहज, ठीक अच्छे। तुम तार विपरीत कथन भी समान हम, जदि केन्द्र ठार उत्पन्न दुईटी कोण सर्वसम हेले ताले से जिया जिया दीटा भी सर्वसम हम, तुम आमर एठी एठी कहला जे गोटे वृत्तर दुईट सर्वसम्मत जा केन्द्र ठार जो कोण उत्पन्न करते सर्वसम्मत, तेणु तार विपरीत कथन भी सत्य हबो, कौन हबो तार विपरीत कथन भी सत्य हबो, उल्टाटा ठीक है कौन लेख, गोटे वृत्तर दुईटी जा द्वारा उत्पन्न कोण दुईटी सर्वसम हेले, जा दुईटी सर्वसम हेबो, हेला एटा कौन प्रमाण क्या दरकार, नहीं भाई आसो ओके एवं ठीक आउ आउ एका भया क्वेश्चन कौन ना, जदि दीटा वृत्त सर्वसम है, दीटा वृत्त सर्वसम है एवं दीटा ज्या द्वारा केन्द्र ठार उत्पन्न कोण दुईट समान हैला ताले ज्या दुईट भी सर्वसम हो, माने এই একা জিনিসটি অলগা অলগা বৃত্তরে, অলগা অলগা বৃত্তরে মানে সর্বসম বৃত্ত হইতব, সর্বসম বৃত্তর যা দ্বারা উৎপন্ন কোণ দুইটি সর্বসম হলে যা দুইটি সর্বসম হব, মানে কেবল এই গোটাই বৃত্ত জায়গায় কেবল এটি আমার সর্বসম বৃত্ত যদি হইথিব তাহলে দেখিব কোণ হব সমান হব, এটি এটি গোটাই বৃত্তর যেটা লেখা হয়েছে সেটি দেখ সর্বসম বৃত্ত হইতব, বৃত্ত দুইটা সর্বসম হয়েছি তাহলে তা ভিতরে দুইটি জ্যা দ্বারা উৎপন্ন কোণ যদি সর্বসম হয়ে গলা তবে জ্যা দুইটি মধ্যে সর্বসম হব, তেমনি এগুলাক সব যেতবে অন্য পাঠ আমি পড়া সেতরে সব কামরে আসিব, তা পরস্পরকু পি ও কিউ বিন্দুরে ছেদ করতে পি ঠারে PQ प्रति अंकित लंब वृत्त द्वय को ए ओ बी ठारे छेद करे, PQ को आम जॉइन करिबा हला 90 डिग्री जोटा है
तबे हम 90 डिग्री कर दबा काई करिया हतर त पोट्रेटर अछि 90 डिग्री करिया कोन अछि दछ ना कोन डाला सी डी 90 डिग्री एटा ए बी क्वेश्चन अनुसार रे हला ए दीटा वृत्त पी आउ क्यू बिंदु रे छेद कला से कहला पी क्यू प्रति अंकित लंब एपट रे ए बिंदु रे आ तण सेटा बडले एपट रे बी बिंदु रे छेद करती ता माने एटा से देची 90 डिग्री तापर एपट रे कहला पी क्यू प्रति अंकित लंब क्यू ठारे एटा होची सी डी ताने एटा 90 डिग्री ता माने एपट 90 एपट 90 एपट 90 एपट 90 देची प्रमाण कर देजी ए बी इज इक्वल टू सी डी प्रमाण कर जे ए बी इज इक्वल टू सी डी एतिक मते देची दत्त को के कहबो भाई मु कहबे का भाई इटे अंकन करयो पड़िवो का अंकन न करिबा अंकन कोन कोन करिबा भाई अंकन रे पी सी ए क्यू पी डी ओ बी क्यू अंकन करिवे मैं उडा से जॉइंट कर देबा ओके ठीक है आज्ञा रे से पेंसिल ले करिवो तमे मु पेन रे करूची केना वीडियो रे के क्लियर देखा जे बोली सेति पे पेन रो जो काली बूंदा टाइट पड़ी गला बूंदा देखा गला तमे पेंसिल ले करिवो पेंसिल दा मुनिया रखिवो ठीक अछि कर दे ठीक अंकन में काम कर ले पी सी क्यू ए तबरे पी डी और क्यू बी अंकन ओके ठीक है तबरे कहा तबरे प्रमाण रे ए पी क्यू इज इक्वल टू 90 डिग्री এটা তো দেইছি আমি কোন কোন নম্বর তো কোন পাই করি ভাই মানে আগো কো মতে দুইটা ত্রিভুজ সর্বসম করে রছি হুম ত্রিভুজ এ পি কিউ আমি নউছে ত্রিভুজ এ পি কিউ আও ত্রিভুজ সি পি কিউ এইতরে মোর বার করে রছি তনু কোণ এ পি কিউ इज इक्वल टू ए पी क्यू इज इक्वल टू कोण सी क्यू पी इज इक्वल टू 90 डिग्री ओके तापरे मै तापरे पी सी ओ ए क्यू बाय ए उत्तर व्यास व्यास काई जे हबो पी सी ओ ए क्यू व्यास काई जे हबो ए क्यू इज इक्वल टू सी पी हम एटा वृत्तर व्यास एटा ठीक किंतु कौन पाई हला भूली गल पाठटा एटा वृत्तर व्यास कारण अर्धवृत्तस्थ कोण सबुबले 90 डिग्री हुए अर्धवृत्तस्थ कोण होची 90 डिग्री अर्धवृत्तस्थ कोण न व्यास्त माने एटा हला व्यास जदि न हला एटा 90 डिग्री केमथि हबो केवल अर्धवृत्तस्थ कोण ही 90 डिग्री हबो तनो एटा जेहेतु व्यास हला ते एटा जेहेतु 90 डिग्री अछि तनो एटा व्यास हबो तनो एटी लेखिबो अर्धवृत्तस्थ कोण होची 90 डिग्री तनो एटा हला व्यास एटा बुझेला ना बुझेला नि को आउथर कहि आज्ञा मैं बुझेला এটা হলো গোটে ধরা যাও এটা গোটে বৃত্ত ওকে এটা পুরোনা পাঠ এটা হলো বৃত্ত বৃত্তরে এটা গলা ব্যাস অর্ধবৃত্তস্থ কোণ সবুলে এটা 90 ডিগ্রি হব গত ক্লাসে কইতিলি তুমি এটা কো একটু যোউঠি কি জয়েন্ট করো এটা সব জায়গায় 90 ডিগ্রি হব যেহেতু এটা 90 ডিগ্রি তার মানে এটা ব্যাস ব্যাস ন হলে অর্ধবৃত্তস্থ কোণ হি 90 ডিগ্রি হবে अर्धवृत्तस्थ कोण 90 डिग्री अर्थ होची व्यास उपरे ही अर्धवृत्तस्थ कोण आइथे त
तेणु एटी आम देखिए कोण 90 डिग्री तेणु एक क्यू इजिकल सीपी इजिकल वृत्तर व्यास तेणु ये ब्राकेट लिखे ये वृत्तर व्यास कारण यहाँ हूँ अर्धवृत्तस्थ कोण यहाँ करें तुम बुझे कर अर्धवृत्तस्थ कोण है 90 डिग्री ओके बर्तमान कौन है गला गोटे समकोणी त्रिभुज यहाँ है कर्ण सामान होगा कोण सामान होगा नहीं कि ये कोणटा 90 डिग्री दे समकोण होगा स समकोण कर्ण होगा आ गोटे बाहू जदि सामान मोर हो त्रिभुज ए पी क्यू आ त्रिभुज सी पी क्यू रे पी क्यू हूँ साधारण बाहू आज्ञा भाई साधारण बाहू बर्तमान यहाँ होगा समकोण यहाँ कर्ण सामान अच्छी एटा बाहू गोटे सामान मिलगला मत तेणु स क बा तेणु त्रिभुज ए पी क्यू सर्वसम त्रिभुज सी पी क्यू कौ नियम अनुसार ना सक बा सर्वसम्मता अनुसार ये त्रिभुज दीटा सामान होगा जो सामान होगा तमाने कौन होगा बर्तमान भाई एपीटा भाई सिक्योर तो समान है गला वर्तमान है गला तनु एपी इज इक्वल टू सी क्यू प्रमाणित एटा वर्तमान प्रमाणित हैला ओके एटा वर्तमान एपी इज इक्वल टू सी क्यू है गला ओके वर्तमान तापर हमें सही भलिया एपट रे सही भलिया कोन हबो एपट रे हमें प्रमाण कर परिबा एपट भी सही भलिया प्रमाण हे परिबो जे पी बी इज इक्वल टू क्यू डी सेपरी त्रिभुज पी बी क्यू सर्वसम त्रिभुज पी क्यू डी त्रिभुज पी बी क्यू पी क्यू डी बा पी डी क्यू लिखले भी हम जहाँ लिख लिख सारे लिखे त्रिभुज पी क्यू से त्रिभुज सर्वसम ओ पी बी इज इक्वल टू क्यू डी प्रमाणित हो पार प्रमाण हो पार एटा है इक्वेशन वन इक्वेशन टू बर्तमान ए पी युक्त पी बी मुझे करी इक्वेशन वन इक्वेशन टू को मिसेद ए पी प्लस पी बी इज इक्वल टू सी क्यू प्लस क्यू डी यहाँ हूँ इक्वेशन वन प्लस इक्वेशन टू आम दीटा को मिसेदेले ताले ए पी प्लस पी बी है ना ए बी इज इक्वल टू सी टी सी क्यू प्लस क्यू टी मिसले है कौन सी डी ठीक है ए बी इज इक्वल टू सी डी प्रमाणित होगा पूरा इतने प्रमाण लिख ओके आज्ञा भाई
प्रतीक प्रत्युष रुद्र कहार सरला हाउ एत बाट जीवाने तुम कौन कर जानी ना तुम कड़े पलैल कि कौन कल हाँ मीरा कौन कमी हब कहीं हम भाई एठी अंकन करिबा हम कौन कौन अंकन करवा भाई एठी एसी लंब हबो एमएन आ बीडी लंब हबो एमएन रो सॉरी पीएन रो गोटे अंकन करी ए बिंदु रु पी प्रति अंकन लंब अंकन करी बी बिंदु रु पी एन प्रति लंब अंकन एठी लंब अंकन कर महत्व उद्देश्य हूँ सीधा सल कथा देख जत आमको कहा हूँ जे एटा आ सहित कौन पारालाल अच्छी तो कहला कहला जे एटा मत प्रमाण करार अच्छी एम एन इज इक्वल टू टू ए बी ताल मु कौन करी मो पाखे जहाँ दत्त दिहि अलरेडी जहाँ मुझे जाणी ताकू व्यवहार करी तेणु ताकू व्यवहार कर आमर दूरता बा लंब लंब हूँ दूरता बाहर से गुड़ा सब दे कि अर्धवृत्तस्थ कोण एम सब दे आम सब से कौटा व्यवहार करवा माइंड खर्च करवा तेणु ये कौन कला से लंब अंकन कला जेहेतु यहाँ सम दूरवर्ती रही तेणु मु लंब अंकन जोटा करी आर दैर्घ्य तार दैर्घ्य सामान हो दीटा जाकर दूरता सामान मान मु बिंदु रु जेतबले मु ता प्रति लंब अंकन करी तबे ऑटोमेटिकली दीटा दैर्घ्य सामान हम केना चेन सामान दूरत अच्छा भाई यदि ए सी लंब एमपी रो होबे त माने सीपी इज इक्वल टू हाफ ऑफ हाँ ऑटोमेटिकली अमर पाठ कौच से जेतु ए सी लंब हला एमपी तेणु तेणु एम सी दिस इम्प्लाइज एम सी इज इक्वल टू सीपी एटा एटा सामान एटा मध्यम बिंदु हो वेरी गुड एटा एटा सामान सेमती एटा भी सामान हम सिमिलरली बी डी लंब पी एन दिस इम्प्लाइज एटा आसला एन डी आउ डीपी एन डी इक्वल टू डीपी है गला एन डी इज इक्वल टू डीपी बर्तमान को तापरे भाई सेट लिख दियो जे हाफ माने सीपी जी गोटा हाफ ऑफ एमपी आउ डी जो सॉरी पीडी हो छि हाफ ऑफ एमपी एनपी हाफ ऑफ एमपी इज इक्वल टू एटा ला हाफ ऑफ डीपी ना कोन एनपी आउ को तापर जदि हम सीपी प्लस डीपी इज इक्वल टू हाफ ऑफ एमपी प्लस हाफ ऑफ एनपी करिवा हाँ बर्तमान आम ये दीटा को मिसेई देवा ये दीटा को मिसेई देवा मिसेई देले कौन हला सीपी प्लस डीपी इज इक्वल टू हाफ अफ मैं दीटा को मिसब एटा एटा मिसब एटा मिसब कौन अच्छे हाफ अफ एम पी प्लस हाफ अफ एन पी तेणु हाफ अफ एम पी प्लस एन पी तेणु एटा इज इक्वल टू हला हाफ अफ एम एन যেহেতু লম্ব অঙ্কন নাইনটি ডিগ্রি মানে এ বি সি ডি গোটা ভাই এ বি এ পি আউ সি ডি পাও তো সমান ভাই এ বি আউ সি ডি পাও বর্তমান এটা হয়ে গেল কোন এ সি ডি বি एक आयत चित्र एटा एक आयत चित्र कहीं ना एटा लंब आउ एटा लंब दिगे
ठीक अच्छे आय चित्र हो गला माने बर्तमान ये कौन हो गला तुमको सी डी इज इक्वल टू ए बी हो गला सी डी इज इक्वल टू ए बी हो गला हाँ ना नहीं।